हेलो फ्रेंड्स एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। सो दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपके लिए लेकर आ गया हूँ सोल्डरिंग आयरन किट। सो दोस्तों, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि मैंने अभी ये नया चैनल क्रिएट किया है और ये एक डाई चैनल है। और यार, आप ये भी जानते हो कि डाई वीडियोज़ बनाने के लिए सोल्डरिंग आयरन बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होती है, इसलिए ही मैंने इस किट को परचेज़ किया है। और यार, इस किट के साथ मुझे कई एक्स्ट्रा चीज़ें भी मिल रही थी, इसलिए ही मैंने इस किट को बिना देरी करते हुए परचेज कर लिया। तो दोस्तों, सबसे पहले आप इस वीडियो को पूरा देखिए। पूरा देखने के बाद अगर ये किट आपको पसंद आती है तो आप इसको परचेज भी कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ते हैं।